आपण नलकूर पक्का किंबा वाशिंग मशीन रे तो लुगा धोइथिबे किंतु केबे आपण बिना सर्फ रे बिना रगड़ा रगड़ी करके धोइछंती कि मु जानि छी आपनको उत्तर आसीबो ना किंतु देखंतु ए वीडियो को एठी गोटे काठरे डला भली तैयारी हिची एवं ता ऊपर थिबा गोटे पाइप रु पानी पडुची पुनी पानी पडुथिबा जगह रे लुगा नाचिबाको लागुची एवं से पाइप रु पानी आसुची कोठु नदी रु आउ ए पानी रे प्रेशर एते अधिक कि आपनको बारंबार पक्का ऊपर किंबा पत्थर ऊपर लुगा को निर्दय भली कचाडीते पडिबनी आउ ए टेक्निक टिको भलतोरे आपण जहा पढि परिबे मु एठी लिखि दोछि जहा कि रोमानिया देशर मारा म्यूरस जगह रे रहिची। हां ए टेक्निक टी बहुत पुराना किंतु एथरे हेवी लुगा को मध्य सहज रे धुआ जाय परिबो आम बटिका भली गुट्टे कंथा को 3 जण धरते पडिबनी। तो वर्तमान आपण कहंतु कि आपण को ए 100 वर्षर टेक्निक टी भल लागुची ना वर्तमान रे वाशिंग मशीन कमेंट करके जणांतु।